ये बर्ड इतनी खतरनाक होती है कि कुछ ही सेकंड्स में आपको हिप्नोटाइज करके मार सकती है। इसका नाम है ओपियम बर्ड, जिसमें इतनी ताकत होती है कि अगर आप इसके पास जाओगे तो खुद ब खुद हिप्नोटाइज होकर जमीन पर गिर जाओगे और फिर ये आपको नोच कर खा जाएगा। ये बर्ड बिल्कुल असली है, चाहो तो गूगल पर सर्च कर लो। ऐसा मेरा नहीं बल्कि उन लोगों का कहना है जो चंडू खाने के फैक्ट्स बताते हैं, क्योंकि ऐसी कोई बर्ड दुनिया में नहीं है। ये बस CGI से बनाई हुई वीडियोस और नकली फोटोज हैं, जिन्हें सोशल मीडिया पर सच्चे दावे के साथ गूगल का नाम लेकर लोग वायरल कर रहे हैं। इनकी